मंगाओगी जिससे इसको बहुत आराम मिलेगा, जिससे इसको दवा पिलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। देखो, लेकिन थोड़ा दूर से क्योंकि गर्म है, और थोड़ा थोड़ा इसके यहाँ पर ऐसा करेंगे ना तो जो बाहर की दवा रहती है वो पिलाने की बच्चों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। कराओगी तो थोड़ा यहाँ पर ऐसा रख के उसको ऐसा सुंघाते रहो। कैसी लगी गाइस आपको वीडियो? अगर आपको ऐसी और टिप्स चाहिए तो मुझे सब्सक्राइब, देखो ये भी बोल रही है कि मुझे सब्सक्राइब करो, फॉलो करो, लाइक करो। हाँ बोलो गाइस, आज मैं आप लोगों को ना एकदम अच्छी वाली रेमेडी बताऊंगी जिससे ना बच्चे लोग को सर्दी खांसी होती है ना, जिसलिए एंटीबायोटिक्स देना पड़ता है, दवा वो नहीं देना पड़ेगा। एक होम रेमेडी बताऊंगी जिससे आज तक मुझे इसको दवा नहीं देना पड़ा, उससे इसकी सर्दी खांसी ठीक हो जाती है। बता दूं ना मेरा? हाँ, पहले इसके लिए मैं देखो लहसुन को छीलूंगी। पहले मैं तवा गरम करती हूँ। हाँ गाइस, ये देखो मैं इसमें तवा भी गरम कर रही हूँ, अभी गरम नहीं हुआ है, अभी गरम नहीं हुआ। मैं इसमें डालूंगी अजवाइन, कुछ लहसुन डालूंगी। अभी इसको इतना पकाऊंगी मतलब ये थोड़ा ब्राउन, थोड़ा स्मेल आए इसमें से, थोड़ा जल मतलब काला ब्राउन हो जाएगा ना, तब तक इसको पकाना है। ऐसा इसमें आवाज आनी चाहिए। अब इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब मैं इसको एक कॉटन के रुमाल में डालूंगी।